गाइस, स्टील्थ फाइटर जेट एक ऐसा आधुनिक फाइटर प्लेन होता है जो दुश्मन की नजरों से पूरी तरह छुपकर उड़ सकता है और बिना पकड़े गए हमला कर सकता है। स्टील्थ का मतलब होता है गाइस चुपचाप या गुप्त तरीके से। ये फाइटर प्लेन गाइस इस तरह से डिजाइन किए गए होते हैं कि दुश्मन के रडार उसे पकड़ नहीं पाते। इन जेट्स की बॉडी को गाइस खास तरह से कोटिंग करके बनाया जाता है जो रडार वेव को वापस नहीं भेजता। इनके इंजन की आवाज बहुत ही कम होती है ताकि ये हवा में उड़ते हुए भी दुश्मन को सुनाई न दे। वहीं हीट सेंसर्स भी इसे पकड़ नहीं पाते क्योंकि ये बहुत ही कम गर्मी छोड़ता है। ज्यादातर स्टील्थ जेट्स गाइस गहरे रंग के होते हैं जिससे ये रात में दिखते नहीं हैं। स्टील्थ फाइटर जेट्स गाइस दुनिया के 5वें जनरेशन के फाइटर प्लेन होते हैं। स्टील्थ फाइटर जेट्स आज की दुनिया की सबसे घातक और स्मार्ट तकनीक है। ये जंग को जीतने का तरीका बदल चुके हैं।